अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बर्ड प्लानट। तो दोस्तों, पहले तो आप हाथ में देख रहे होंगे कितनी कमज़ोर सी मादा है ये। तो मैं आप दोस्तों को इसके बाद एक और बात बताता चलो। पिछले जुमे की ये मादी किसी की निकली थी पक्की फिर तो की मादी हमारे एरिया में आई है। पिछले जुमे वाले दिन बहुत सख्त बादल और शदीद बादल थे। शाम के टाइम बैठी थी, सामने कुछ बिल्डिंगें हैं ऐसी यूनिवर्सिटी वगैरह, उसके ऊपर बैठी थी। फिर ये आई नहीं, उधर से उठती आके इधर उधर फिरती रही, अखबार होती रही, फिर आके शाम को जी उतारी। आखिरकार आज हफ्ते का दिन है, 8 दिन बाद ये मादी हमारे हथे लग गई है। हथे किस तरह लगी, ये वीडियो बनाता तो फिर आप दोस्तों को और मजा आता। हथे लगे इस तरह के भाभी पानी देने के लिए कबूतरों को, चढ़े ब्रीडर कबूतरों को, क्योंकि गर्मी भी इधर काफ़ी तेज़ है। देखा जी मादी जाल के पास की फिर ये अंदर की तरफ टक्करे मार रही है। तो अभी फिर हाथ आ गई है। पहले तो आप इसकी आंख देखें, ये इसकी आंख देख के जो पुराने हजरात शौकीन हजरात होंगे वो जान जाएंगे कौन सी मादी है। मतलब मैं आपको दोस्तों को फिर खुद ही बता देता हूँ ये कि कौन सी नस्ल की। ये तो बहुत से जो नए दोस्त वो कह रहे होंगे जो सीरी मादी, जो सीरी मादी है। ये एक तरह से जो सीरी मादी से कहा जा सकता है, जो सिरों की ब्लड लाइन में से, चूहों में से भी हो सकती है लेकिन चूहों में से नहीं है। असल में इसकी जो ओरिजिनल ब्लड लाइन बताता हूँ ना, ये है जी जान साहब वाले जौन सिरे कबूतर। ये बड़े नायाब है क्योंकि जान साहब वाले ओरिजिनल आजकल बहुत कम ही देखने को मिलते हैं। जिस बंदे की है, जिस भाई की है, वो सही पक्का को खिलाड़ी हुआ है और उसकी हिम्मत को दाद देते हैं कि उसने ओरिजिनल चीज़ निकाल के उड़ाई है। और कसम खुदा की जिसकी खता भी हो गई है ना, हमारे पास ना आती है 2-3 दिनों में और मारी जाती, क्योंकि इसने बहुत परवाह दे दी है, बहुत बुलंदियों में जा के लगी रही। ये आप इसकी आंख देख रहे होंगे, रिंग आप देख लें, गहरी आंख की मादी है कितनी, सेम वही दूसरी साइड की इसकी आंख। ये आप देख लें, नाक देख लें और इसका आप देख लें, आप इसका पल्ला देख लें, ये आप देख लें। ये अभी पकड़ते हुए आखिर का पर्दा यहाँ हो गया। बगल आप देख लें कितनी वसी, ये ऊपर से आप देख लें इसकी बगल की जो चढ़ाई है, एक स्पोर्ट जिसे कह लें, वो कितने वसी हैं। अब पैरों की इसकी चलाई इस साइड की देखें, सेम वही दूसरी साइड का कुंदा। ये आप देख लें, पता नहीं रात को कहाँ रहती हुई होगी, पैर भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुए हैं। ये आप देख, किसी ने इतने इतने पार इसके खींचते हैं, बकाया पुराना पिछली साल के से रंग लगा हुआ है। ये आप देख, बगलें आधी आधी रह रही हैं। ये आप आखिर का पार देख, एक तरह से ना सही ब्रीडर मादी है। तुम भी आप देख लें, बड़ी अखबार से हुई है। और आप इसके सबसे एक और बड़ी चीज़ देख लें, मादी ना सारी एक तरह से बगी हुई है। ये आप इसकी हड्डी देख लें, कितनी इसकी हड्डी बाहर निकली हुई है। हफ्ता पूरा खज्जल ख्वार, लेकिन आज ये आसमान से थोड़ी देर पहले ही टूट के आई, क्योंकि 12 बजे मैं ऊपर छत पे आया था तो देखा तो ये मादी आसमानों में लगी। ये आप देख लें, इसके पंजे देख लें कितने गहरे, जिस तरह की इसकी नोक का रंग है, पलक का रंग है, वैसे ही इसके नाखूनों का रंग है, गहरे खुश्क पंजों की ये मादी है। दुम आप देख लें, बीच बीच में से काले पार भी आ रहे हैं। कितनी जिस बंदे की भी हो वो ऐसे हमारी आके पूरी निशानियाँ में आके बताए और हमारे से अपनी मादी ये वापस लेके जाए। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस माय वीडियो।